मेरा नाम सुनील सिंह हुआ। मैं जब लॉन्च हुआ सिमराई मशीन उस समय मैं लिया हूँ और मैं इस गाड़ी से बहुत सेटिस्फाई हूँ, खुश हूँ। इनसाइट से मशीन को मेरे को पूरी जानकारी मिलती है। सर्विस से भी मैं सेटिस्फाई हूँ। मेरा नाम दीपू है। ये मशीन टाटा सिमराई की मशीन है। मशीन में सबसे अच्छी खूबी ये है कि आगे लोडर जो चलती है इसमें बगैर रेम के हाइबा में लोड हो जाती है बहुत अच्छी तरीक़े से। और इंजन में चेंजिंग जो हुई है, कमिंग्स इंजन है, बहुत ही अच्छा सर्विस है इंजन का। इसमें तेल की भी बचत होती है। केबिन जो है, केबिन भी मॉडिफिकेशन किया गया है, बहुत ही अच्छा स्पेस है केबिन में। और बैको लोडर जो है बहुत ही अच्छा स्मूथ चल रहा है गाड़ी और कंपनी की भी रिस्पांस बहुत अच्छी है।